નમસ્કાર મિત્રો સ્વાગત છે આપ સર્વનું તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યા શાળામાં ધોરણ છ નીચે નવી સ્વ અધ્યયન પોથી આવી ચુકી છે આપણી ચેનલ ઉપર આ નવી સ્વ અધ્યન પોથીના બધા જ વિષયના બધા જ પાઠના સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આ વિડીયો પ્લસ પીડીએફ બંને મૂકવામાં આવે છે જેની લિંક તમને નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સની અંદર મળી જશે તો ચાલો વિદ્યાર્થી મિત્રો આપણે શરૂઆત કરીએ ધોરણ છની નવી સ્વ અધ્યયન પોથીના ભાગ નંબર ત્રણના હિન્દી વિષયના પાઠ નંબર આઠ રાજા કા હિસ્સા તેમનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આપણે આ વિડીયોની અંદર જોઈશું તેમની સ્વઅધ્યયન પોનું પોસ્ટર પણ અહીં આપેલું છે જે તમે અહીં જોઈ શકો છો અહીં તમને સારાંશ પણ આપેલો છે प्रश्न नंबर एक सही विकल्प चुनकर चौरस बॉक्स में एक क्रम लिखे नंबर एक किसान का बेल कैसा था कमजोर नंबर बी किसान की किस बात से राजा भोज प्रभावित हुई काम में लगन नंबर तीन दूसरा बेल आने तक हल में कौन जूत गया राजा नंबर चार राजा भोज कैसे राजा थे प्रजावत्सल नंबर पांच राजा किसान की किस बात से प्रसन्न हुई किसान ने मोती लेने से इनकार किया था प्रश्न नंबर निम्नलिखित तो कहता है लिखिए नंबर अरे भाई जरा सुनो तो राजा किसान को कहता है नंबर दो जो कहना है मेरे साथ चलते चलते कहो मेरा काम क्यों रोकते हो किसान राजा को कहता है नंबर त्रो तो फिर तुम ही बताओ मैं क्या करूं किसान राजा को कहता है नंबर चार अगर कभी कोई दिक्कत हो तो मेरे पास आना राजा किसान को कहता है नंबर पांच ये मोती तुम्हारे खेत में उगे हैं। इन पर तुम्हारा हक है राजा किसान को कहता है વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ ત્રણ થી આઠ નીચે નવી સવાદન પોતે આવી ચુકી છે બે હજાર ચોવીસ પચીસ જેમાં બધા જ ભાગના તમામ વિષયના સોલ્યુશનને તમે પીડીએફ અને બુક મેળવી શકો છો બુક મેળવવા માટે કોન્ટેક નંબર પર કોન્ટેક કરી શકો છો અને પીડીએફ આપને ઓશન કોચિંગ ક્લાસીસ જે એપ્લિકેશન પરથી તમે મેળવી શકો છો આગળ જોઈએ પ્રશ્ન ત્રણ નિમ્નલિખિત પ્રશ્ન કે ઉત્તર એક વાક્ય મેં લિખીએ નંબર રાજા ભોજને અપના રથ ક્યો રોકા तो जब राजा भोज ने देखा कि एक किसान हल जोत रहा था मगर उसके हल में एक ही बेल है दूसरे बैल के स्थान पर उसकी स्त्री हल खींच रही है तब राजा भोज ने अपना रथ रोका नंबर बे आपके गांव के आसपास कौन सी फसलें पैदा होती है मेरे गांव के आसपास गेहूं, जौ चना सरसों बाजरा आदि की पैदावार होती है नंबर त्रां किसान हमें किस प्रकार उपयोगी है किसान की मुख्य उपयोगिता गांव में होने वाली खेती में है खेती करके वे तरह तरह के अनाज और सब्जियां पैदा करते हैं किसान मूंगफली और गहने की फसलें भी उगाते हैं उनके द्वारा उत्पन्न अनाज सब्जियां आदि चीज़ें बाजार में बिकने के लिए आती है नंबर चार किसान के हल में एक ही बैल क्यों था किसान के हल में एक ही बैल था क्योंकि एक बैल मर गया था और बैल खरीदने के पैसे नहीं थे नंबर पाँच राजा बोझ ने भ्रमण करते हुए क्या देखा राजा भोज भ्रमण करते हुए देखा कि एक खेत में एक किसान हल चला रहा है मगर इसके हल में एक ही बैल है दूसरे बैल के स्थान पर किसान की स्त्री हल खींच रही है नंबर सारे मोती लेकर मोती लेकर राजा भोज के पास पहुँचा प्रश्न नंबर त्रन ब निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक वाक्य में लिखिए नंबर एक किसान खेती के लिए किन किन साधनों का उपयोग करते किसान खेती के लिए हल बेल ट्रैक्टर कुदाल पाउडर, हसिया आदि साधनों का उपयोग करते हैं नंबर बी किसान शर्मिदा क्यों हो गया किसान को पता नहीं था कि अपने दो बैल देकर जिसने उसकी सहायता की है वह और कोई नहीं स्वयं राजा भोज है इसलिए जब महाराज ने किसान को अपना परिचय दिया तब वह शर्मिदा हो गया नंबर तरह राजा भोज ने किसान के पास जाकर क्या कर? राजा भोज ने किसान के पास जाकर कहा कि भले आदमी तुम यहाँ क्या अत्याचार कर रहे हो भला कहीं स्त्री को भी हल में जोता जाता है नंबर चार रानी ने पूरी बात सुनकर क्या कहा रानी ने पूरी बात सुनकर कहा तुम्हारा बैल तो कमज़ोर होगा वह हमारे बेल का साथ नहीं दे सकेगा इसलिए तुम दोनों ही बेल ले जाओ नंबर पाँच किसान ने मोती लेने से इनकार क्यों किया किसान ने मोती लेने से इनकार किया क्योंकि उसके अनुसार वे मोती राजा के परिश्रम से उत्पन्न हुए थे इसीलिए राजा ही उनका सही मालिक था नंबर छह राजा हल में क्यों झूते राजा ने उस किसान की स्त्री को अपने बैल ले जा लेने भेजा और उस स्त्री की जगह पर खुद हल में जूत गए પ્રશ્ન નંબર 4 سوچ કર નિમ્નલખિત પ્રશ્નો કે ઉત્તર લખી નંબર 1 અગર આપ રાજા હોતે તો કિસાન કી કિસ તરહ સહાયતા કરતે તેમનો જવાબ અહીં તમને આપેલા છે નંબર 2 આપ बैलगाड़ी મે બેટકર ઘુમના ચાહોગે ચાહેગે યદી હા તો ક્યો નહીં તો ક્યો તેમનો જવાબ પણ અહીં તમને આપેલા છે नंबर त्रण किसान की जगह अगर आप होते तो बेल की जगह औरत को हल में जोतते क्यों तो तेमनों जवाब आप प्रश्न नंबर पाँच निम्नलिखित शब्दों के बाद आने वाले शब्दों शब्दकोश में से ढूंढकर उनके अर्थ लिखिए नंबर एक परिश्रम तो परिश्रमशील मेहनत करने वाला नंबर बे कमजोर कमजोरी शारीरिक या मानसिक अशक्ति नंबर त्रन राजकोष राजकोषीय राज्य के खजाने से संबंधित नंबर चार उमदा उमदा उत्कृष्ट नंबर पाँच अत्याचार अत्याचारी जो अत्याचार करता है नंबर छः दिक्कत दिक्कतें समस्याएं प्रश्न नंबर छः निम्नलिखित तो विषय पर आठ से दस वाक्य लिखे

પદ્યુમન પદ્મની નંબર ત્રણ બ્રાહ્મણ બ્રહ્મ બ્રહ્માંડ નંબર ચાર ચિહ્ન વહીન હાસ્ય નંબર પાંચ દ્વાર દ્વારકાધીશ દ્વારકા નંબર છ શુદ્ધ બુદ્ધ સિદ્ધ प्रश्न नंबर नौ नीचे दिए गए मोहरों का अर्थ देकर उसका वाक्य में प्रयोग कीजिए नंबर एक आँखों का तारा होना बहुत प्रिय होना उदय अपने माता पिता के आँखों का तारा है नंबर बी जीवन दान देना जान बॉक्स बॉक्स देना राजा ने उसको जीवन दान दिया नंबर तीन माथा ठनकना अचानक समझ में आना जब मैंने योजना के सभी पहलुओं पर विचार किया तो मुझे माथा ठनका कि हमें एक नए दिशा में सोचना चाहिए नंबर चार हाथ बटाना मदद करना उसने मेरे काम में हाथ बटाया नंबर पाँच राह दिखाना सही रास्ता दिखाना उसने मुझे सही राह दिखाई है प्रश्न नंबर दस निम्नलिखित परिच्छेद पढ़कर उसमें दिए गए विशेषण वाले शब्द पहचान कर लिखिए जो काले काले रंग भी, रंगी हरी छोटे बड़े तीन सफेद सुंदर दो लंबी बहुत और एक ऊपर दिए गए शब्दों में से किन ही चार शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए नंबर एक आसमान में काले काले बादल छाए हुए हैं नंबर बी बाग में छोटे छोटे पेड़ लगे हुए हैं नंबर तरह नदी में सुंदर कमल के फूल खिल रहे हैं नंबर 4 पानी में रंग-बिरंगी मछलियां तैर रही है तो विद्यार्थी मित्रों ફરી આપણે મળીશું જે બીજા વિશેની નવી સ્વાધ્યાયન પોથીના સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે આ વિડિયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોને જરૂરથી શેર કરજો જેથી તે લોકોને સોલ્યુશનનો લાભ મળી રહે